फ्रेंड्स, गुड न्यूज टू ऑल ऑफ यू। मेरी बुक क्रैक द एनर्जी कोड पहली बार पेपर बैक एडिशन में अवेलेबल होने वाली है कल विदिशा के नेशनल बुक फेयर में। और मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि ये मेरे मिशन का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा है। इसके थ्रू मैं लोगों की लाइफ में पॉजिटिविटी, एनर्जी और स्ट्रेस और एंजाइटी को दूर करके उनकी लाइफ को एनर्जेटिक तरीके से जीना सिखाने वाला हूँ। और साथ में मेरे फ्रेंड मिस्टर सुशील ग्रोवर टॉप टू विन, इनकी बुक भी अवेलेबल होगी जो कि आपको कम्युनिकेशन में मास्टरी हासिल कराएगी। और एयर वेत्रा मेरे फ्रेंड है मिस्टर सौरभ कुमार, इनकी 5 डायमेंशनल ग्रोथ भी अवेलेबल होगी। और हम तीनों ऑथर एक साथ एक स्टेज पे आपको मिलेंगे विदिशा के नेशनल बुक फेयर में। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग आए और अपनी इस बुक के साथ में अपनी लाइफ को चेंज करें।